हेलो बच्चों, आज हम अपने कला विषय के पाठ 4.1 ध्वनियों का परिचय यह पाठ पढ़ेंगे। इस पाठ में वस्तुओं से निर्माण होने वाले ध्वनियों के बारे में जानेंगे। अब मैं आपको कुछ ध्वनियों को सुनाती हूँ, आप सुनिए। ये किसकी ध्वनि है? यह कंकड़ों की ध्वनि है। यह किसकी ध्वनि है? यह चूड़ियों की ध्वनि है। यह किसकी ध्वनि है? यह कटोरी की ध्वनि है। इसी तरह आपको अपने पाठ में आए चित्रों को देखना है और उनकी ध्वनियों के बारे में जानना है। अब हम चित्र देखेंगे। ये चित्र किसके हैं? सूखी फलियां। किनकी सूखी फलियां? ये गुलमोहर, बबूल और मूंगफली। जब ये सूख जाते हैं तो चर्र चर्र की इसमें से ध्वनि आती है। अगला है थाली। आपके घरों में भी यह थाली दिखती है जो गिरने पर ध्वनि करती है। अगला है परात। परात गिरने पर भी ध्वनि आती है या उसे बजाएंगे तो भी ध्वनि आती है। अगला है कटोरी। कटोरी हम सबके घरों में रहती है, उसे बजाकर आप देखेंगे उसमें से भी ध्वनि आती है। अगला है खाली डिब्बा। मम्मी आपको टिफिन देती है ना, जब डिब्बा भरा होता है तो खड़ खड़, खाली रहता है तो भी वो बैग में बसता है, इसी तरह की ध्वनि आती है। तो आपको भी अपने परिसर में दिखाई देने वाले सारे वस्तुओं को देखना है और उनकी ध्वनियों का निरीक्षण करना है। जैसे घड़ी कैसे चलती है, टिक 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 टिक। पंखे के चलने की ध्वनि, साइकिल के चलने की ध्वनि, मोटरसाइकिल की आवाज, इन सारी ध्वनियों को आपको सुनना है। आपको इस पाठ में जो चित्र दिए गए हैं वो वस्तु आपके घर में उपलब्ध है। आप उन वस्तुओं को बजाकर देखेंगे कि उसमें से कैसी ध्वनि उत्पन्न होती है और उन ध्वनियों के बारे में मुझे बताएंगे। और आप इन सारे चित्रों को बनाएंगे और उनके नाम लिखेंगे। ओके, बाय बच्चों।